हेलो दोस्तों, आर्किटेक्चर में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ ये पावर सप्लाई मॉड्यूल के बारे में। इसको आप किस किस पावर सप्लाई में लगा सकते हैं, आज मैं ये इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। ठीक है, पावर सप्लाई में अगर किसी में ट्रांजिस्टर ख़राब हो गया हो, किसी में आईसी ख़राब हो गया हो और किसी में एसटीआर ख़राब हो गया हो, तो उसके जगह पे उसको निकाल के आप वहाँ पे ये मॉड्यूल को लगा सकते हैं। ठीक है, ये यूनिवर्सल मॉड्यूल है। यहाँ पर देखिए, ये एप्लीकेबल है 29 इंच कलर टीवी, वीसीडी, डीवीडी और सैटेलाइट रिसीवर। ये सब रिसीवर का जो और डीवीडी, वीसीडी और टीवी का जो पावर सप्लाई रहता है, उसमें आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिए, तब जाके वीडियो आपको पूरा समझ में आएगा। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना है। और दोस्तों, आप मेरे चैनल में नया हैं तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लो, ताकि इस तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले हम इसको निकाल लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या सामान है। ये देखिए, इस तरह का एक मॉड्यूल यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों, इसके साथ ये चीज़ दिया गया है ताकि इसको हम यहाँ पर यूज करेंगे, ताकि ये जो जिस हीट सिंक पे हम लगाएंगे उसके साथ ये टच ना हो, ठीक है, बॉडी ना हो जाए। इसलिए इसको हम यहाँ से इसको लगाने के लिए इसको दिया गया है। ठीक है, पहले तो दोस्तों देख लेते हैं। यहाँ पर पूरा इसका सर्किट यहाँ पर बना के दिया है, किस तरह से इसको कनेक्शन करना है। और इसमें देखिए कितना वायर है। ये 3 वायर का मॉड्यूल है, जिसमें से हमें रेड और ब्लैक वायर को काम पे लेना है, ग्रीन वायर को छोड़ देना है। ठीक है, इसका कोई काम नहीं इसमें। और इसको मैं कहाँ पे लगाऊंगा, एक मेरे पास एक 29 इंच का सर्किट है, 29 इंच एलजी टीवी का सर्किट है। ये देखिए, सर्किट दिखने में बहुत बड़ा है, कैमरा में नहीं आ रहा है, तो कैमरा का मैं थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ। ये देखिए, ठीक है, ये है फुल साइज सर्किट का। और यहाँ पर देखिए, इस पावर सप्लाई का यहाँ पर एक एसटीआर था, उसको मैंने खोल दिया है। अभी इस एसटीआर के जगह पे इस पावर सप्लाई को लगा के मैं आप लोगों को चालू करके दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, अभी इस मॉड्यूल को लगाने से पहले मैं इसका जो ये ईएचटी का सप्लाई है, इसमें जो इसका सप्लाई को मैं यहाँ से कट कर दूंगा, ताकि ये ईएचटी ऑन ना हो। ठीक है, इसको ईएचटी को ऑन नहीं करना है, क्योंकि मैं खाली सर्किट से काम कर रहा हूँ। अगर ईएचटी को चालू करके काम करेंगे तो शॉर्ट लग सकता है, क्योंकि वहाँ से ईएचटी से इस कैप से बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज निकलता है। ठीक है, तो इसका लाइन को मैं पहले आउट करता हूँ। तो ये है इसका लाइन, ये है। इस जंपर को मैं पहले हटा देता हूँ। ठीक है, यह देखिए, मैंने इस लाइन को हटा दिया है। ठीक है, ये वाला लाइन है, यहाँ से देखिए, इसमें मैंने जंपर को हटा दिया है। ठीक है, ताकि ये ईएचटी ना ऑन हो जाए। ठीक है ना। अभी हम इस पर मॉड्यूल लगाएंगे, इस पावर सप्लाई में। यहाँ पर हम मॉड्यूल लगाएंगे। ये यहाँ पे एसटीआर लगा हुआ था, इसको मैंने निकाल दिया है। ठीक है, देखिए दोस्तों, इस मॉड्यूल को हम इस हीट सिंक पे हम सेटिंग करेंगे। ठीक है, इसको इस तरह से लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए, हमने इसके साथ सेटिंग कर दिया है। अभी जो रेड वाला वायर है, उसको मैं इस वहाँ पर जो एक होल है उसके जरिए उस पार कर दूंगा और वहाँ पर
सोल्डरिंग कर दूंगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो बीच वाला सबसे बड़ा होल है उसमें, क्योंकि यहाँ पर इसमें जो कैपेसिटर से जो 330 वोल्ट डायरेक्टली इन होता है, उसके साथ में वो रेड वाला वायर को कनेक्ट करूँगा। ठीक है, तो उसको कनेक्ट करके मैं आप लोग को दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने इसके साथ कनेक्शन कर दिया है। बाकी बचा इस ग्रीन वायर को तो हम छोड़ देंगे, इसका कोई काम नहीं है। जो ब्लैक वायर बचा है उसको ले आके यहाँ पर ग्राउंड के साथ, किसी भी एक ग्राउंड के साथ, मतलब ये पावर सप्लाई के अंदर जो ग्राउंड है उसका ग्राउंड के साथ इसको हम सोल्डरिंग कर देंगे। ठीक है, इस ग्राउंड के साथ ही हम ब्लैक वायर को कनेक्ट कर दिए। ठीक है, अभी इसका सारा कनेक्शन हो गया है। अभी हम इस पर पावर देंगे, पावर देके देखते हैं। ठीक है, और उसका वोल्टेज भी मैं आप लोगों को दिखा दूंगा ऑन होता है या नहीं। ठीक है।